ट्रिपल वावल साउंड्स, यानी एक वर्ड के अंदर तीन तीन वावल्स एक साथ इस्तेमाल हुई, उनकी आवाज क्या बनेगी? सबसे पहले ए के साथ ए ई ओ, अगर ये कहीं पे होगा तो उसकी आवाज बनेगी ए ओ, ए ओ। आर के इयोलॉजी, आर के इयोलॉजिकल, आर के इयोलॉजिस्ट। ई ई ए यू, उसकी आवाज बनेगी यू। ब्यू, ब्यूटीफुल, ब्यूरोक्रेसी, ई ओ यू। इस ई से पहले जो होगा उसके नीचे जेर और फिर अलफ की आवाज। ब्यूटिअस, करेजियस, एडवांटेजियस, ई आई ओ। ई से पहले जेर और फिर ओ की आवाज। बोर जे ओ साई, आई आई ओ यू। आई से पहले जेर, आई से पहले जो लेटर होगा उसके नीचे जेर फिर अलफ की आवाज। कैप टे अस, डेवी अस, आई ई यू। इन तीनों की आवाज बनेगी एफ। लीफ, लेफ, लेफ्टिनेंट, ए डेफ। उसके बाद ओ, ओ ई ए, इनकी आवाज बनेगी ए। सोनार है, ओ यू आई, ओ और जेर। बेडोनिस, ओ वाई ए, ओ ये। फ्लैम्बोयेंट, यू, यू ई ए, आवाज यू ए। बेक्यूएट, यू आई ए, यू एल। ओलो क्यूअल, एक्चुअल, यू ओ यू, यू और अलिफ। कॉन्ग्रुअस, डिसीड्यूअस, इम्पीट्यूअस।